નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં ધોરણ સાતની છે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપની ચેનલ ઉપર નવી સ્વ અધ્યયન પોથી બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે શરૂઆત કરીએ ધોરણ સાતની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના ભાગ નંબર ત્રણના

नंबर बी एक नगर में ढेरों चोर चोरों का मुंह काला पूछ पड़ पकड़ कर खींच दो झट हो जाए उजाला माचिस नंबर त्र पानी मेरा बाप पानी ही मेरा बेटा मुंह ऊपर करके देखो मैं सबसे ऊपर लेटा बादल नंबर चार खुली रात में पैदा होती हरी घास पर सोती हूँ मोती जैसी मूरत मेरी बादल की मैं पोती हूँ ओस नंबर पाँच इधर की बात उधर में करता उधर की इधर बताता चुगल खोर पर कहे ना कोई सबसे काम में आता टेलीफोन नंबर छ सोने का पलंग नहीं नहीं महल बनाए एक रुपया पास नहीं फिर भी राजा कहलाऊ शेर नंबर सात तीन अक्षर का मेरा नाम पानी देना मेरा काम प्रथम कटे तो दल कहजलाऊ बीच कटे तो बाल कहलाऊ बादल प्रश्न एक ब निम्नलिखित पहलिया पढ़कर सही विकल्प चुनकर चौरस बॉक्स में खड़ा का निशान कीजिए नंबर एक फूल भी हो फल भी हो हु। और हूँ मिठाई तो बताओ क्या हो मैं भाई गुलाब जामुन नंबर दो आदि कटे तो गीत सुनाऊ मध्य कटे तो संत बन जाऊ अंत कटे तो साथ बन जाता और संपूर्ण सबके मन भाता संगीत नंबर तरन काला रंग मेरी है शान सबको मैं देता हूँ ज्ञान शिक्षक करते मुझे पर काम नाम बताकर बनो महान श्याम फलक नंबर चार तीन अक्षर का मेरा नाम खाने में आता हूँ काम मध्य कटे हवा हो जाता अंत कटे तो हल कहलाता हलवा नंबर बी भारत तीन अक्षर का नाम प्यारा दुनिया में है सबसे न्यारा अंत कटे तो भार हो जाओ मध्य कटे तो भात हो जाओ नंबर तीन काजल तीन अक्षर से बुलाते मुझे आँखों में है बसाते मुझे प्रथम कटे तो काज कहलाओ मध्य कटे तो काल बन जाओ प्रश्न बेब ही मदद से पहली पूर्ण करके उसका उत्तर लिखिए नंबर एक बिन खाए बिन पिए सब के घर में रहता हूँ ना हंसता हूँ ना रोता हूँ घर की रखवाली करता हूँ ताला नंबर दो सुबह आता शाम को जाता ना कुछ खाता ना कुछ पीता मुझे बच्चे कहते हैं प्यार से दादा सूरज नंबर तीन पहला कटे तो दर हो जाओ अंत कटे तो बंद हो जाओ केला मिले तो झटपट खा जाओ बताओ मैं कौन बंदर प्रश्न तरण ब त्रान अ नीचे दिए गए शब्दों के आधार पर पहली बनाकर लिखे नंबर एक करम सद तो जो ही आपने कर्म सद विषय अलू चे मैं पांच अक्षर का शहर का नाम हूँ मैं एक देशभक्त का वतन हूँ मेरा पहला दूसरा और तीसरा वर्ण मिलकर जो शब्द बनता है उसका अर्थ भाग्य होता है पांचवा और चौथा वर्ण मिलकर एक संख्या बनती है पहला तीसरा और दूसरा वर्ण मिले तो शरीर का एक अंग होता है अब तो आप जान चुके होंगे बताओ मेरा नाम नंबर दो पोरबंदर मैं पांच अक्षर मैं पांच अक्षर के शहर का नाम हूँ मैं देश मैं एक देशभक्त का वतन हूँ तीसरा चौथा और पांचवा वर्ण मिलकर एक चंचल प्राणी का नाम होता है मेरा चौथा और पांचवा वर्ण मिलकर खुला शब्द का विरोधी शब्द बनता है अब बताओ मेरा नाम

उत्तर लिख उसका चित्र बनाकर रंग भरिए नंबर एक गोल है पर गेंद नहीं पूछ है पर पशु नहीं पूछ छूटे तो आसमान छू ले गुब्बारा त्यार नंबर बे धरती भर के करता शेर धरती पे ना रखता पैर दिन में सोता रात में जागता हूँ कभी पतला कभी मोटा कभी गेंद जैसा हूँ मेरा कोई बहन नहीं मेरी कोई बहन नहीं पर बच्चों का मैं मामा हूँ चांद नंबर तर दीवार पर लटकती हूँ बिना पैर की चलती हूँ समय बताना मेरा काम बोलो बच्चों मेरा नाम घड़ी प्रश्न चार अ निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों का भेद समझिए जो तुम आपेलू है जो तुम जी सको प्रश्न चार ब विभाग में वाक्यों में कर शब्द के विभिन्न प्रयोग हुए हैं उसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों के अलग अलग वाक्य लिखिए बस हम बस में जा रहे थे बस एक वाहन बस अब और नहीं बस एट रुकना वर मंडप में वर बैठा है वर एट दुल्हा रावण ने शिवजी से वर मांगा वर एटले वरदान अंबर अंबर नीले रंग का है अंबर एट आकाश कृष्ण का अंबर पीले रंग का था अंबर एट वस्त्र हार कंस कृष्ण से हार गया हार एट पराजय बच्चे सभी एक हार में खड़े थे हार एट कतार अंतर अहमदाबाद काफी अंतर पे है अंतर एट दूरी वो कमरे के अंदर है अंदर अंदर एट भीतर सोना ये सोना काफी सुंदर है सोना स्वर्ण मुझे सोना है सोना एटले नींद आ जाना आम मुझे आम खाना है आम मतलब फल वो आम आदमी है आम मतलब साधारण पूरी अयोध्या पूरी काफी सुंदर है पूरी एटले नगर मुझे पूरी खानी है पूरी एटले खाने की चीज प्रश्न पाँच नीचे दिए गए वाक्यों को वचन बदल कर लिखिए नंबर एक मैं सारी रात जागता रहा हम सारी रात झागते रहे नंबर दो बे मैं इस तंबू को पहचान गया हम इस तंबू को पहचान गए नंबर त्रोन हम जैसे आगे बढ़ते जाते थे हवाएं तेज होती जाती थी मैं जैसे आगे बढ़ता जाता था हवा तेज होती जाती थी नंबर चार आखिरकार ये काली चट्टें खत्म हो गई आखिरकार यह काली चट्टान खत्म हो गई नंबर पाँच हम नदियों को माता कहकर पुकारते हैं मैं नदी को माता कहकर पुकारता हूँ नंबर छ मैंने एवरेस्ट पर चढ़ने का बीड़ा उठाया हमने एवरेस्ट पर चढ़ने का बीड़ा उठाया प्रश्न नीचे दिए गए दर्द के नाम लिखे हिंदी में लिखे कोलेरा हेजा, कमड़ो पीलिया मरडो मरना ओरी खसरा ता बुखार कफ उधरस खांसी गालपचोड़ू कन पेड़ा उल्टी उल्टी टाइफोड आंतरजवर बड़िया चेचक दादर દાદ જાડા દસ્ત પ્રશ્ન છ બિમ્નલિખિત શબ્દો કે નામ હિન્દી મેં લેખિયે ફોય ફૂફી દેરાણી દેવરાની અપરમા તો અપરમા पौत्र पोता वर दुल्हा दियर देवर मासी मौसी काका चाचा प्रश्न प्रश्नसा अपने विचार के क्या आप मानते हैं कि हमें मैदानी खेल खेलने चाहिए क्यों તો તેમનો જવાબ અહીં તમને આપેલો છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો ધ્યાનપૂર્વક અને તમે તમારી નોટબુકની અંદર પણ સારા અક્ષરે લખી શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું છે બીજા વિષયની નવી સ્વા અધ્યયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે